हल्की खांसी में बच्चों को कफ सिरप नहीं, इन उपायों का ले सहारा। दोस्तों, आजकल मौसम चेंज हो रहा है, छोटे बच्चों को ज़्यादा परेशानी हो रही है। और भैया, मौसम चेंज होने पे खांसी, जुकाम, बुखार, ये सीजनल बीमारियां होती रहती हैं। और भैया, वैसे भी कफ सिरप वगैरह में शिकायत आ रही है। मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने वालों से 10 से ज़्यादा बच्चों की मौत हो चुकी है, जिसको लेकर हर माँ बाप खौफ में है। साथ ही प्रशासन भी हरकत में आ गया है। बीते शनिवार 5 अक्टूबर 2025 को भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से सभी को कफ सिरप का सही इस्तेमाल करने की सलाह दी गई है। साथ ही यह भी कहा गया है कि ज़्यादातर खांसी खुद ब खुद ठीक हो जाती है, इसके लिए इलाज की ज़रूरत नहीं है। बदलते मौसम में बच्चों को खांसी जुकाम होना आम बात है। कई माँ बाप जैसे ही हल्की खांसी देखते हैं और तुरंत कफ सिरप दे देते हैं ताकि बच्चे को जल्दी राहत मिल जाए। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कई बार ये जल्दबाजी बच्चों की सेहत के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। हल्की खांसी के लिए तुरंत सिरप देना जरूरी नहीं होता। ऐसी हालत में कुछ कुदरती घरेलू नुस्खे बच्चों को न सिर्फ राहत देते हैं, बल्कि उनके शरीर को भी अंदर से मजबूत बनाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि इनसे किसी तरह का साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। शहद और अदरक, शहद में एंटीबैक्टीरियल प्रो प्रॉपर्टीज होती है, जबकि अदरक में सूजन और इन्फेक्शन को कम करने की भी ताकत होती है। आधा चम्मच शहद में थोड़ा सा अदरक का रस मिलाकर बच्चे को दिन में 2 बार दें। 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद न दें, यह गले की खराश और खांसी दोनों में असरदार है। हल्दी वाला दूध हल्दी एवं नेचुरल एंटीसेप्टिक है और इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाती है। रात को सोने से पहले बच्चे को हल्का गुनगुना हल्दी दूध देने से गले की सूजन कम होती है और खांसी में आराम मिलता है। यह नींद भी अच्छी दिलाता है और शरीर को इन्फेक्शन से बचाता है। तुलसी और शहद का काढ़ा। तुलसी के पत्ते खांसी और जुकाम में बहुत असरदार माने जाते हैं। कुछ तुलसी के पत्ते उबालकर उसमें थोड़ा शहद मिलाएं और गुनगुना होने पर बच्चों को पिलाएं। यह गले को आराम देता है और बलगम निकालने में मदद करता है। भाप लेना। अगर बच्चे को नाक बंद या गले में जमाव महसूस हो तो हल्की भाप लेना बहुत फायदेमंद होता है। गर्म पानी में थोड़ा नीलगिरी या पुदीने का तेल डालकर बच्चे को कुछ मिनट तक भाप दीजिए और भैया दिलाए, और ये सांस लेने में आसानी देता है और कफ को पतला करता है। गुनगुना पानी और नमक में से गरारे बड़े बच्चों के लिए। अगर बच्चों को थोड़ा बड़ा है तो गुनगुने पानी में चुटकी भर नमक डालकर गरारे करवाए। गले की सूजन और दर्द को कम करता है। यह बैक्टीरिया को मारता है और कुदरती तौर से राहत देता है। कमरे का तापमान नमी मेंटेन्स रखें। बच्चे के कमरे में सूखी हवा खांसी को हवा बढ़ा सकती है। हुमिडिया डियायर हुमिडियायर या पानी से भरा कटोरा कमरे में रखें ताकि नमी बनी रहे। यह बच्चों के गले को सूखने से बचाता है। दोस्तों, हल्की खांसी में बच्चों को कफ सिरप नहीं, इन उपायों का ले सहारा। अच्छी जानकारी है दोस्तों। सिरप से बचे। छोटे बच्चों को अपने देसी घर के नानी दादी वाले उपाय अपनाएं। और भैया, क्योंकि सिरप में आजकल हमारे देश में भैया ज़्यादा लूटखोर हरामखोर और भैया देश के दुश्मन हो गए हैं, जो हर दवाइयों में हर खाने की चीज़ में कुछ ना कुछ
ज़्यादा फ़ायदे के चक्कर में ज़्यादा उसको जहरीला बना रहे हैं और बच्चे काफ़ी उससे प्रभावित हो रहे हैं। बहुत से बच्चों के मृत्यु हो गई है, बहुत से बच्चों की किडनी फेल, किसी का कुछ हो गया। तो दोस्तों दवाइयों का परहेज़ करें। दवाई जो ज़्यादा लास्ट स्थिति कोई ऐसी परेशानी हो तो डॉक्टर की सलाह से लें दोस्तों। जैसी जानकारी अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक कमेंट शेयर भी करते रहिए।